आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद सेब निकलेगा या संतरा जिनको लगता है इसके अंदर सेब निकलेगा? वह लोग लाइक करके कमेंट में एस लिखें और जिनको लगता है इसके अंदर संतरा है वो सब्सक्राइब करके कमेंट में लिखें। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। दोस्तों ये तो संतरा था जिसका जवाब सही था। कमेंट कीजिए